है स्वराज 855 और जॉन डियर 5210 के बीच। शानदार मुकाबला है भाई, 5210 वर्सेज 855। बेहतरीन मुकाबला। दूसरा ये भाई, ले भाई बैठ जाओ एक जना ऊपर यहाँ। बस बैठे, तेरे गोड्डे अड़ रहे थे भाई, गोड्डे ना आ जा, जोन सब बैठेगा। अच्छा भाई चलते रहो भाई जी। बेहतरीन खिलाड़ी है 5216। क्या कर रहा भाई, क्या कर रहा, क्या कर रहा, क्या कर रहा। ले गया पॉइंट, ले गया अब तो। बात फाउल हो गया। हाँ फाउल। मुकाबला जानदार है भाई, जानदार शानदार है मुकाबला। यार ये जो खड़े हैं कमेटी के मेंबर है एक जगह ही। असली खिलाड़ी हैं भाई, खेल ऐसा ही हो जो सिलो सिलो पे चले, और जब सही टाइम आवे रेस देने का तो रेस भी दी जा, पावर भी लगाई जा पूरी। ये असली खिलाड़ी की पहचान। लेगा लेगा लेगा। स्वराज भी कम नहीं है। लेकिन बस फाउल।
खिलाड़ी स्वराज का बढ़िया वाला दोनों बढ़िया है। हाँ जी भी जरूरत हो जी भी रेस दे में। अरे ना हटा देना भाई नहीं का है क्या ग्राउंड ये इन तक ये नहीं का है क्या ग्राउंड भाई को। फाउल की तरफ बढ़ रहा है ट्रैक्टर हो गया फाउल। बैठ जाओ भाई मित्रा रुक जा 1 मिनट भाई रुक जा थोड़ा सा। अरे रुक जा यार तो हो जा क्यों अब होता नहीं बैठ गया यार क्या करेंगे नीचे बैठ जा बेटे नीचे बैठ जा। बंद हो गया क्या मैं फाउल फाउल में दी का लौटा आने वाले वहाँ बीच में जहाँ से सेंटर में आ जाएगी उस तरह ट्रैक्टर इंगला चला जाओ या परला चला जाओ और बड़ा फाउल हो जाओ तो पॉइंट जो परली तरफ जाएगा पर जाएगा बन जाएगा उर्ली तरफ उड़ जाएगा। भाई मैंने भूख मार दो दिक्कत है बिगड़ा मार दो दूसरा के भूख मार दो मैं उसको तो इसमें ड्राइवर क्यों लगे होगा कौन अरे भैया कौन यो हाँ ठीक है फोन कर दो चलेंगे थोड़ी चलेंगे क्या अरे मैं भीतर बैठा जहाँ फोन कर दो मैं फोन मार के बैठा कार के भीतर बैठा रास्ता जो तो ना करे पैर में बढ़ गया तार पैर तो यार पैर तारों पे तो न रखे हैं तो ट्रैक्टर है ट्रैक्टर पर रोड तारों पे क्यों रख रहा तो ये तार हटा पैर हटा इंगले भी हटा भाई यार तो जबरदस्ती कर रहा भाई ये तार टूट गया किसी का मुंह पे लग जाएगा भाई मन लग रहा है बाल में चल बैठे किसी के पैर पे लग जाए मुंह पे लग जाएगा ज़्यादा ही ट्रैक्टर है ऐसा ट्रैक्टर तेरा ही है यहाँ जो रोगन ट्रैक्टर है तो तेरा तरीका है कहाँ बैठने का तो किस सवरे की शोभा बैठे हैं हम भाई कुछ भी नहीं। हाँ ट्रैक्टर इसी का ही आ रहा है हमारे और की जगह तो ट्रैक्टर है नहीं यहाँ लेगा भाई देख पीछे तार है बड़े में